नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। आज इस वीडियो में हम आपको पूरा सर्वर का शेयर कराएंगे। तो दोस्तों, पिछले एक शॉर्ट वीडियो के माध्यम से आप लोगों को इनवाइट किया था और आप लोगों को बताया था कि यहाँ पे क्या चल रहा है, इतना सारा ग्राफिक्स कार्ड क्यों लगा है। और यहाँ पे देख सकते हैं एस्ट्रॉक का H110 प्रो का मदरबोर्ड आपको दिख रहा है, जो कि नॉर्मल मदरबोर्ड नहीं है दोस्तों। तो हर किसी के पास नहीं होता है, तो कोई कोई मतलब पर्सनली यूज़ भी करता है। तो क्या चल रहा है पूरा जानकारी आप लोगों को देने वाले हैं, तो पूरा वीडियो देखिएगा। तो आई एम श्योर आप पहले इस तरह का वीडियो नहीं देखे होंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आपसे निवेदन है, आप अगर चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और साइड में जो बेल आइकन दिख रहा है उसको दबा के रखिए, क्योंकि मैं टेक्नोलॉजी रिलेटेड इस तरह का वीडियो अपलोड करता ही रहता हूँ, आपको समय पे नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक सर्वर का मॉनिटर भी ऑन है और यहाँ पे कुछ प्रोग्रामिंग वगैरह चल रहा है, मतलब जो भी प्रोसेस हो रहा है ग्राफिक्स कार्ड के थ्रू वो यहाँ पे शो कर रहा है, मतलब कितना फ्रीक्वेंसी में चल रहा है, इतना सब शो कर रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं बोलना चाहूँगा, यहाँ पे तीनों रैक आपको दिख रहा है, तीनों रैक का अलग अलग सर्वर बना हुआ है। तो एक में ही मतलब मॉनिटर लगा हुआ है और दो रैक, यहाँ पे जो रैक दिख रहा है आपको, यहाँ पे देखिए आपको 4 ग्राफिक्स कार्ड यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे देखिए और एक सर्वर है, यहाँ पे आपको 1 2 3 4 5 6 ग्राफिक्स कार्ड आपको देखने को मिल रहा है। देखिए बड़ा बड़ा फैन है और यहाँ पे तीनों रैक है और तीनों रैक में तीनों सर्वर चल रहा है। तो जैसे कि आप लोगों को पता ही है, सर्वर चलाने के लिए मॉनिटर का कीबोर्ड माउस का ज़रूरत नहीं होता है, मतलब ये प्रोसेस करने के लिए मतलब प्रोसेसिंग यूनिट के तरह काम करता है। और यहाँ पे देखिए मदरबोर्ड यहाँ पे लगा हुआ है और ये अलग ही मदरबोर्ड है दोस्तों, मतलब आप नॉर्मली मार्केट में आपको नहीं मिलेगा, आपको ऑर्डर करके मंगाना पड़ेगा, क्योंकि इतना सारा ग्राफिक्स कार्ड यहाँ पे इंस्टॉल होता है, मतलब इतना सारा पोर्ट चाहिए आपको। मिनी पीसीआई जो होता है, मिनी पीसीआई का पोर्ट आपको चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों कि जो केबल के थ्रू और कार्ड के थ्रू यहाँ पे मिनी पीसीआई में इंस्टॉल किया गया है, मतलब जितना सारा मतलब 6 ग्राफिक्स कार्ड आपको दिख रहा है, 6 ग्राफिक्स कार्ड यहाँ पे बोर्ड में इंस्टॉल किया गया है। तो दोस्तों नॉर्मली क्या होता है, नॉर्मली हम लोगों का जो ग्राफिक्स कार्ड लगता है एक ही पोर्ट में लगता है और ऐसे ही हम लोग चलाते हैं। तो यहाँ पे देखिए मतलब बहुत सारा ग्राफिक्स कार्ड लगा हुआ है और ये जो बड़ा सर्वर है यहाँ पे देखिए, इसमें भी मतलब 4 ग्राफिक्स कार्ड यहाँ पे आपको दिख रहा है। यहाँ पे 8 GB करके एक एक ग्राफिक्स कार्ड है दोस्तों। तो 4 ग्राफिक्स कार्ड यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे 1 2 3 4, तो 4 × 8 आप कैलकुलेशन कर लीजिए कितना होता है। तो इतना सारा ग्राफिक्स कार्ड का काम क्या होता है दोस्तों, सर्वर जब चलता है तो सर्वर के थ्रू मतलब प्रोसेस कोई भी चीज़, मतलब कोई भी एप्लीकेशन प्रोसेस होता है। तो यहाँ पे भी देखिए, यहाँ पे भी ग्राफिक्स कार्ड लगा हुआ है। तो हर एक ग्राफिक्स कार्ड दोस्तों यहाँ पे 8 GB करके लगा हुआ है GeForce का। तो इससे ही पता चलता है मतलब कितना बड़ा ग्राफिक्स कार्ड है। और दोस्तों क्या होता है, ग्राफिक्स कार्ड के थ्रू कोई भी एप्लीकेशन का प्रोसेस किया जाता है, तो वही सेम प्रोसेस यहाँ पे चल रहा है और इंटरनेट के थ्रू कोई भी सर्वर यहाँ पे चल रहा है। तो ऐसे ही आप मतलब रैक में आपको लगाना पड़ेगा, क्योंकि इतना सारा ग्राफिक्स कार्ड मतलब एक कैबिनेट में फिट नहीं होता दोस्तों। तो आपको ऑनलाइन में जो कॉन्सेप्ट हम दिखा रहे हैं आपको, ऑनलाइन में आपको पूरा आर्टिकल मिल जाएगा, आप जाके पढ़ सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा डिस्क्रिप्शन में इस तरह का आर्टिकल आप लोगों को प्रोवाइड करने को, तो वहाँ से आप देख सकते हैं कैसे आप रैक खरीद के ऐसे सर्वर बना सकते हैं। तो दोस्तों आप अगर गेमर हो, मतलब गेम खेलना आप लोगों को पसंद है, तो आप ऐसे ही मतलब रैक खरीद के और इतना मतलब ये वाला जो मदरबोर्ड आपको दिखा है वो वाला मदरबोर्ड खरीद के और ग्राफिक्स कार्ड खरीद के आप बड़े आसानी से मतलब आपका जो सर्वर गेमिंग सर्वर आप बना सकते हैं। तो इसमें खर्चा तो बहुत आएगा दोस्तों, लेकिन आप अगर प्लानिंग कर रहे हो, मतलब आपके पास अगर बजट है, तो आप ये वाला काम कर सकते हैं, आप खुद से सर्वर बना सकते हैं और दूसरों को भी मतलब शेयर करके मतलब खेलना चाहते हैं तो खेल सकते हैं। तो कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, यहाँ पे ऐसे ही मतलब आप खुद से ही ये वाला जो कॉन्फ़िगरेशन है वो बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और आप अगर चाहते हैं कि जहाँ से आप ख़रीद रहे हो
वो वाला वहाँ से सर्विस लेने को, तो वहाँ से भी आप बोल के मतलब ये वाला फिटिंग्स कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे और एक इम्पॉर्टेंट बात है, इसका जो एसएमपीएस है वो थोड़ा अलग है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एसएमपीएस भी अब आपको दिख रहा है। इसका जो एसएमपीएस का मेन फंडा क्या है, इसका मतलब बहुत सारा केबल इससे जुड़ा होता है, जिससे कि आपको कोई भी दिक्कत ना आए, मतलब हर किसी के पास, मतलब हर डिवाइस के पास इसका पावर जा पाए। तो इसके बहुत पोर्ट यहाँ पे रहता है। तो ये वाला एसएमपीएस भी आपको मिल जाएगा। आप जब खरीदने जाओगे तो वहाँ पे आपको सब कुछ मिल जाएगा। तो मैं कोशिश करूँगा डिस्क्रिप्शन में इसका जितना भी मतलब ग्राफिक्स कार्ड का लिंक और मदरबोर्ड का लिंक और एसएमपीएस का लिंक, मतलब कौन सा मदरबोर्ड लगा हुआ है, कौन सा ग्राफिक्स कार्ड लगा हुआ है और कौन सा एसएमपीएस लगा हुआ है, वो मैं प्रोवाइड कर दूंगा। मैं कोशिश करूंगा, डिस्क्रिप्शन में जाइए और डिस्क्रिप्शन से लिंक मिलेगा और उस लिंक में क्लिक करके रीडायरेक्ट करके पूरा आप इसका कॉन्फ़िगरेशन वगैरह सब कुछ चेक कर सकते हैं। तो इससे फ़ायदा क्या होगा, और यहाँ पे देखिए इंटरनेट चल रहा है। तो इंटरनेट ज़्यादा कुछ स्पीड नहीं है। जिस बंदे ने ये वाला इंस्टॉल किया है उसको मैंने पूछा कि कौन सा इंटरनेट का स्पीड कैसे चल रहा है। तो देखिए यहाँ पे जो MSI का ग्राफिक्स कार्ड है ये वाला यहाँ पे चल रहा है। तो देखिए कितना बड़ा सर्वर बना हुआ है, मतलब इतना सारा ग्राफिक्स कार्ड लगा के ये बंदा कोई सर्वर चला रहा है। तो वो सर्वर के बारे में मुझे बोला नहीं है, वो बोला कि सर्वर चल रहा है। तो आप लोगों को दिखाने के लिए उनसे परमिशन लेके वीडियो बना रहा हूँ मैं। तो इंटरनेट का स्पीड ज़्यादा कुछ नहीं है दोस्तों, मतलब 30 to 50 Mbps स्पीड से ये वाला काम चल रहा है। तो बहुत ही बढ़िया लग रहा है मुझे। तो देखकर ही पता चल गया था कि कुछ बड़ा सारा यहाँ पे चल रहा है। तो मुझे परमिशन लेना पड़ा उनसे कि इससे इस तरह का वीडियो अपलोड करने को। तो उसने मुझे परमिशन दे भी दिया। तो देखिए यहाँ पे जो मदरबोर्ड का लाइट भी है कितना अच्छा लग रहा है। ये अगर कैबिनेट में होता तो बहुत ही अच्छा लगता। और यहाँ पे दोस्तों जो एप्लीकेशन चल रहा है, यहाँ पे फ्रीक्वेंसी वगैरह सब कुछ यहाँ पे चेक हो रहा है, मतलब कितना फ्रीक्वेंसी से कितना ग्राफिक्स कार्ड का जो फ्रीक्वेंसी है वो कितना दे रहा है, सब कुछ यहाँ से पता चलता है। मतलब हर वक्त आपको रिपोर्ट देता रहेगा ये जो एप्लीकेशन चल रहा है। तो इस रिपोर्ट से आपको पता चल जाएगा कि कौन सा ग्राफिक्स कार्ड आपका काम कर रहा है और कौन सा मतलब ख़राब हो चुका है। तो इससे आपको पता चल जाएगा। तो ऐसे ही आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, पढ़िए, और वीडियो अगर अच्छा लगे तो ज़रूर एक लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना, और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।